हमको हिचकी क्यों आती है और ये असल में कोई फोटो नहीं है, और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से चीज़ें कैसी दिखती है। आज आपको इस वीडियो में ऐसे ही और भी अमेजिंग फैक्ट्स देखने को मिलेंगे। फैक्ट नंबर 21, फिनलैंड में एक प्रतियोगिता होती है जो कि एक पत्नी ले जाने की प्रतियोगिता है। इसमें पति को अपनी पत्नी को बियर पीकर ले जाना पड़ता है। फैक्ट नंबर 20, अगर आपको स्विट्जरलैंड के खुले मैदानों में सोना है तो आप इस तरीके के बेडरूम में भी सो सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ेगा क्योंकि इसमें 9 से 10,000 लोगों का वेटिंग लिस्ट पे नाम रहता है। फैक्ट नंबर 19, नासा ने मंगल ग्रह से एक बहुत ही बड़े गड्ढे और अलग गड्ढे की खोज की है और नासा का मानना है कि एलियन जीवन भी इसमें हो सकता है। फैक्ट नंबर 18, हवा महल असल में 5 मंजिल की इमारत है, लेकिन चौंकाने वाली बात तो ये है कि इसमें सीढ़ियाँ ही नहीं है। फैक्ट नंबर 17, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक लेवल से चीज़ें असल में ऐसी दिखती है। ये जो पहली फोटो है ये एक नमक की है और दूसरी फोटो शक्कर की, और तीसरी फोटो एक पेन की निब की है, और चौथी फोटो एक मॉस्किटो की। फैक्ट नंबर 16, डर्मेटोग्राफिया एक ऐसी स्थिति है जिसे त्वचा लेखन के रूप में भी जाना जाता है। जिनको ये बीमारी होती है उन लोगों को असल में होता यह है कि इनके थोड़े से भी खुजालने पर या तो वहाँ पर दाने हो जाते हैं या फिर वो त्वचा से उभर कर आ जाता है। फैक्ट नंबर 15, एक गुमनाम व्यक्ति ने मियामी बीच पे 164 करोड़ की क्रिप्टो करेंसी का एक पेंट हाउस खरीदा है। इसमें 4 बेडरूम, 4 बाथरूम और समुद्र के नज़ारे के साथ और लगभग 3000 वर्ग फुट की छत भी है। क्रिप्टो करेंसी में अभी तक की यह सबसे बड़ी खरीद है। फैक्ट नंबर 14, इंसानों ने वर्षों तक एक चट्टान को खोज कर रखा कि यह सोने की है, लेकिन असल में वो 4 बिलियन वर्ष पुराना एक उल्का पिंड निकला। फैक्ट नंबर 13, साइंटिस्टों ने 34 बूढ़े लोगों को ऑक्सीजन थेरेपी देकर उनकी उम्र बढ़ाने का सोचा है, और कुछ समय पहले प्रतिभागियों का सेल्यूलर 25 साल कम था। फैक्ट नंबर 12, एक रूसी डिजाइनर ने बायो रोबोट रेफ्रिजरेटर बनाने का सोचा है और इसके लिए उन्होंने प्रस्ताव भी रखा है, और इसमें होगा ये कि फ्रिज के अंदर बायोपॉलीमर जेल होगा जो कि खाने को ठंडा करेगा। आपको बस अपना सामान इस जेल के अंदर डालना है। फैक्ट नंबर 11, मार्स के असल में 2 मून हैं, फोर्ब्स और डिमोस, लेकिन ऐसा ज्यादा समय तक नहीं होगा। फोर्ब्स एक बड़ा चंद्रमा अंदर की ओर बढ़ रहा है और अगले 50 साल बाद मंगल पर दुर्घटना होने की संभावना है। फैक्ट नंबर 10, एक हॉरर फिल्म पोल्टरजेस्ट में एक्टिंग करने वाली एक छोटी लड़की जिसका रोल टीवी में आत्माओं के साथ बात करने का था, उस लड़की की 12 साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से मौत हो गई। उसने अस्पताल में टीवी देखने से मना कर दिया क्योंकि उसे डर था कि वो जिस पिक्चर की शूटिंग कर रही है वो असल में असलियत में आ रही है। फैक्ट नंबर 9, BTS V ने 2020 में सबसे हैंडसम होने का खिताब जीता था। फैक्ट नंबर 8, 1996 में यूक्रेन ने रूस को परमाणु हथियार सौंपे थे, वो भी एक शर्त पर कि कभी भी उन्हें धमकी नहीं दी जाएगी और हमला नहीं किया जाएगा। फैक्ट नंबर 7, स्टैन ली के अनुसार स्पाइडरमैन के मास्क पहनने का एक कारण ये है कि उसके दुश्मन ये नहीं देख सकते कि वो कब डरता है। ये तो बहुत ही अमेजिंग फैक्ट है। फैक्ट नंबर 6, मसालेदार खाना दिमाग को एंडोफ्रिन जारी करने का कारण बनता है और इसी के कारण लोगों को तीखा खाने में इतना आनंद मिलता है। फैक्ट नंबर 5, यह फोटो 1938 की है जिसमें एक लड़की लॉबस्टर और ईगल के साथ बैठकर टी पार्टी कर रही है। फैक्ट नंबर 4, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद फ्रांस में जर्मन सैनिकों के साथ संबंध रखने वाली महिलाओं को गंजा कर दिया जाता था ताकि हर कोई देख सके कि उन्होंने अपने देश को धोखा दिया। फैक्ट नंबर 3, ये कोई फोटो नहीं है बल्कि कीगन हॉल द्वारा बनाई गई एक पेंसिल ड्राइंग है और इसे इन्हें बनाने के लिए पूरी तरह से 250 घंटे लगे हैं। फैक्ट नंबर 2, एक नाराज भारतीय राजा ने 10 रोल्स रॉयस कार खरीदी और इन कारों को कचरा उठाने के रूप में इस्तेमाल किया गया, और इसके पीछे की कहानी ये है कि एक बार ये राजा लंदन गए थे तो इन्होंने वहाँ रोल्स रॉयस के शोरूम में जाने की सोची, और जब ये वहाँ गए थे तब इन्होंने साधारण कपड़े पहने थे। इसके कारण वहाँ के सेल्समैन ने इनसे कहा कि तुम्हारी इस कार को लेने की औकात नहीं है। इस बात का इन्हें बहुत ज्यादा बुरा लगा। तब इन्होंने भारत आते ही 10 रोल्स रॉयस बुलवाई और उसमें कचरा उठवाया, और तब चारों तरफ ये बात फैल गई कि भारतीय लोग रोल्स रॉयस से तो कचरा उठवाते हैं
तब रोल्स रॉयस के मालिक ने इनसे माफी मांगी और इस काम को बंद करने को कहा। फैक्ट नंबर 1, आखिर हम लोगों को हिचकी क्यों चलती है? हिचकी आने की कई वजहें हो सकती है। इसमें कई शारीरिक होती है तो कोई मानसिक। ऐसा इसलिए होता है कि तंत्रिका में आई दिक्कत दिमाग और डायफ्राम से जुड़ी होती है। बहुत ज़्यादा और जल्दी खाने से भी हिचकी आती है। ज़्यादा नर्वस या उत्साहित होने से, कार्बोनेटेड ड्रिंक या फिर शराब पीने से भी हिचकी आती है। तनाव, तापमान में अचानक बदलाव होने से या फिर कैंडी या च्युइंगम चबाने से मुंह में हवा भर जाती है, जिससे भी हिचकी आ सकती है। तो आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लेना।